नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Realme C35 है, 33 है, कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप वीडियो की प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे वीडियो शूट करते हैं और आवाज़ नहीं आ रही है तो जैसे कि मैं आपको दिखा देती हूँ, एक वीडियो में चला लेती हूँ। हेलो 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 हेलो। तो यहाँ मैंने वीडियो रिकॉर्ड कर ली है और मैं आपको दिखा देती हूँ फ़ोटोज़ में जाके। तो वीडियो मैंने प्ले कर रखा है और आवाज़ भी पूरी बढ़ा रखी है, लेकिन इसमें कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। तो अगर आपको भी इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही है तो इसको फिक्स करने के लिए जाएंगे आप कैमरा पे जाने के बाद यहाँ पे आपको वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, सेटिंग पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। कैमरा सेटिंग है, सॉरी ये वीडियो सेटिंग है और इस पे जाएंगे जर्नल और ये वीडियो सेटिंग का पोजिंग लाइन, माइक्रोफोन स्विच ये आपका बंद था, इस वजह से आवाज़ नहीं आ रही थी, तो ये आप ऑन कर देंगे। इसके बाद बैक कर लेंगे। अब हम रिकॉर्ड करते हैं। हेलो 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 हेलो। हेलो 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 हेलो। तो देख सकते हैं कि आवाज़ के साथ यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है। तो इस टाइप से आप वीडियो रिकॉर्डिंग की प्रॉब्लम को फिक्स कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।